तो आज हम आ गए इंदौर। आज हम यहाँ पे ट्राई करेंगे सर्दी खांसी वाला पान। तो अंकल जी होता है क्या ये? पूरे आयुर्वेदिक आइटम है और खांसी का इलाज आयुर्वेदिक में ही है। यानी खांसी यदि 10 साल 15 साल पुराने भी हैं तो उसकी भी गारंटी। अंकल जी अपना नाम बता दीजिए। मेरा महेंद्र सिंह गहलोत। तो कितना टाइम हो गया शॉप को? करीब हो गए 30-35 साल हो गए। तो अभी ये किस चीज़ की कटिंग कर रहे हो आप? ये पान की, ये अभी इसमें डालेंगे। अच्छा, पान में डालोगे इसको? जैसे कोई को सर्दी हो तो हाथ पैर ठीक अच्छा, हाथों ठीक हो जाती है, डॉक्टर जाने की जरूरत नहीं पड़ती? नहीं। तो अंकल जी क्या चीज़ है, कैसे हो जाता है वो? सब पूरे आयुर्वेदिक आइटम है। अच्छा, आयुर्वेदिक रहती है चीज़ें? आयुर्वेदिक नुस्खे रहते थे कि जैसे हल्दी का दूध पीना वो है, और खांसी का इलाज आयुर्वेदिक में ही है। तो देख सकते हो यहाँ पे पान लगने जा रहा है हमारा, जिसमें कि पान के पत्ते डले होंगे, तो वो लोगों को ठीक पसंद आता ही है। यानी खांसी यदि 10 साल 15 साल पुराने भी हैं अच्छा, तो उसकी भी गारंटी। उसकी भी गारंटी है। तो भाई अगर आपकी खांसी ठीक नहीं होती है तो आप यहाँ पे आके पान टेस्ट कर सकते हो। यानी इंदौर के हैं अच्छे नर्सिंग होम, उनके घर के यहाँ से डॉक्टरों के यहीं से बनते हैं खांसी। अच्छा, खांसी का इलाज आयुर्वेदिक में ही सही स्टार्ट है। तो अब क्या डाल रहे हो यहाँ पे? ये अपन ने तैयार करा, इसमें करीब 20 प्रकार का मिश्रण है। इसका बेस है सौंफ के ऊपर, यानी इसमें थोड़े ज़्यादा कड़वे आइटम है, अच्छा, इसके कारण सौंफ और थोड़ा मीठा कर रखा है। तो जैसे कि दवाई कड़वी रहती है, थोड़ा सा ये कड़वा हाँ। रहता है। अंकल जी ये क्या डाल दिया? ये लैंडी पेपर है, ये भी आयुर्वेदिक। अच्छा, ये क्या है? ये है दालचीनी, ये आगे दालचीनी, जो सब्जियों वगैरह में डलती है ना। हाँ जी। तो काफ़ी डिफरेंट पान लगने वाला है, ऐसा पान मैंने आज तक कभी नहीं देखा। ये है गोदवी भस्म। तो काफ़ी ऐसी ऐसी चीज़ें डल रही है जिसके मुझे नाम भी नहीं पता। ये है सुहागा। आयुर्वेदिक चीज़ें डल रही है। ये है पान, यानी यही वाला पान है, इसको गर्मी में सुखाया जाता है, फिर इसको पीस के पाउडर बना लिया गया है इसका। और ये है मुलेठी। हमारा सर्दी खांसी का जो पान बन रहा है बहुत ही स्पेशल पान है, काफ़ी जड़ी बूटियाँ हैं। लेकिन प्राइस क्या रहता है इस पान का? 70 रुपये। 70 रुपये का पान रहता है। है ना। 70 रुपये में भी यूँ समझ लो कि ये जो आइटम है, जो पैसा है जड़ी बूटी होगा इनका। ये क्या डाल देंगे? इसमें भी 2-3 आइटम है। तो देख सकते हो अब यहाँ पे लौंग डलने जा रहे हैं। यानी सूखी खांसी जो रहती है ना, हाँ जी। उसको भी कप में कन्वर्ट कर देते हैं, ये वाला पान। तो ये देखिए, ये लगी यहाँ पे लौंग। तो अंकल जी ये क्या डाला आपने? ये भिंडे पुदीना। तो अंकल जी और कितनी चीज़ें डलेगी इसमें? अभी जायफल जावित्री और डालना है। ये है जावित्री तो ये लगी जावित्री, और ये जायफल, लगी जायफल, और ये क्या डाल दिया? ये सुपारी। सुपारी। है ना। आखिरी तलक पूरा चबा के इसका रस पूरा, और इसके बाद में पानी नहीं पीना है ना। रात में जब सोने जाएंगे सिर पर पान रहेगा और आप रहेंगे। अच्छा, इसको नीचे से ये गर्म कर रहे थे गर्म पुदीना, कर रहे थे। इससे क्या होता है? वो थोड़ा पिघल जाएगा। तो देख सकते हो अब लौंग को थोड़ा सा जलाया जा रहा है यहाँ पे। और लौंग का जो धुआं रहेगा वो इसके अंदर ही अंदर रहेगा। अच्छा, तो ये देख सकते हो बहुत ही डिफरेंट पान लग रहा है यहाँ पे, सर्दी खांसी वाला पान, जो कि आपको इंदौर में ऑथेंटिसिटी में मिल जाएगा। और ये हमारा पान यहाँ पे लग चुका है। और बच्चों के लिए देते हैं ये इसका चूर्ण बना के, उसको देते हैं शहद। देख सकते हो यहाँ पे इस लौंग को जला देते हैं, इससे जो धुआं निकलता है वो ही पान के अंदर बंद कर देते हैं। और ये हमारा पान यहाँ पे लग चुका है। अंकल जी ये क्या चीज़ है? ये आयुर्वेदिक है, लहसुन का। नशा नुशा तो नहीं होता? नहीं, नशा नहीं होता। क्योंकि आंखों से पानी निकलना स्टार्ट हो गया है। बहुत ही तीखी चीज़ है, पता नहीं क्या चीज़ है, एकदम सर तक पहुँच गया। यहाँ झटका लगता है इसका पहले। तो अगर आपकी भी नाक बंद है तो यहाँ पे आके अंकल जी का एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फ्री में अंकल जी सुंघाते हैं और बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। आप इसको सहन नहीं कर पाओगे, बट आपका नाक एक बारी में आपका सर जुकाम ठीक हो जाएगा। तो टाइमिंग क्या रहती है दुकान की? दुकान का 11 से शाम को 12 साढ़े 12 बजे तक। और हफ्ते में कितने दिन लगाते हो? डेली। डेली, कोई छुट्टी नहीं, कभी भी आके खा सकते हैं। और एड्रेस बता दीजिए किसी को यहाँ पे पान खाने आना हो, सर्दी खांसी ठीक करवाने आना हो। ये महाराणा प्रताप का जो सर्कल है मऊना गेट, भाई इसके बीच अखंड श्री पान।